नमस्कार दोस्तों, ISC555 की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज बहुत दिनों बाद हमने फिर से वीडियो अपलोड की है। आप ऑल ओवर इंडिया से अपना कार स्टीरियो रिपेयर करवा सकते हैं। स्टीरियो रिपेयर करवाने के लिए आप उसे अच्छी तरीके से पैक करें। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारे पास एक कोरियर आया हुआ है, बिल्कुल अच्छे तरीके से पैक करके। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर है, आप वहाँ भेज दें। चलिए आइए अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं ये कहाँ से आया है। इसे पुनीत जी ने भेजा है सिक्कर राजस्थान से। ये देखिए, आप इनकी पैकिंग देख सकते हैं। इन्होंने बिल्कुल प्लास्टिक के बॉक्स में भेजा है। आप भी सेम इसे इसी लेवल की पैकिंग करने की कोशिश करें। ये देखिए, एक ये वर्ना फ्लूइडिक का सेट है। चलिए आइए इसको पावर सप्लाई देते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। आइए चलिए इसे ऑन करके देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। वैसे कस्टमर का कहना था कि ये बंद चालू होता है। ये देखिए, ये देखिए इसकी ऑटोमेटिक डिस्प्ले जा रही है, ये रीस्टार्ट हो रहा है। चलिए आइए अब इसे रिपेयर किया जाए। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो